हेलो दोस्तों, कैसे उम्मीद करता हूँ ठीक ठाक होगा। ये एक वो एसी है, इसका इधर से पानी गिर रहा है। देखो ये पानी का कंप्लेन है, ये ग्रीक कंपनी का है। ओके, अभी हम इसको चेक करता है इसके अंदर क्या मसला है। इधर से तो लगता है गंदा है, इस वजह से हो सकता है। ये इसका फिल्टर मुकम्मल तरीके से ब्लॉक है, लेकिन हम पहले क्या करता है, ऊपर थोड़ा सा पहले झाड़ू मारेगा तो ये कोयल जो है ना वो गंदा नहीं होगा। ओके, अभी ब्रश तो नहीं है, लेकिन अभी क्या करेगा, हम कपड़े से मारेगा। ओके, कपड़ा मार के जो डस्ट है ना वो अंदर फिल्टर पे गिर जाएगा। जब फिल्टर पे गिर जाएगा तो उसके बाद क्या होगा कि वो अंदर कोयल गंदा नहीं होगा। ओके, अभी दिखाता है। ओके, कितना डस्ट है इसमें। ओके, अभी दूसरा एक फिल्टर है, देखो कितना डस्ट है। अभी इसको हम क्लीन करेगा। क्लीन करके तो आपको दिखाया भी है, फिर भी आपको दिखाएगा एक बार। ओके, अभी हम इसको लेके जाएगा बाहर, क्लीन करेगा। सबसे पहले से थोड़ा मारेगा दीवार पे, किसी चीज़ पे भी आप मारेगा तो डस्ट जो है ना थोड़ा इधर उधर जाएगा। फिर आपको इसको पानी मारेगा। हाँ, इतना डस्ट है, बस इतना ही काम है इसका। ओके, अभी बाकी काम जो है ना हम बाद में दिखाएगा आपको। अभी हमने फिल्टर क्लीन करके वो रखा है रूम में, लेकिन अभी हमारे पास दूसरा थोड़ा काम है, ये निकालने का ऐसा है। ओके, ये पॉकेट में रखने का, ये जो नट है ये गुम जाता है, फिर ये ऐसे ही रहता है। ओके, अभी हम इसको खोलेगा। ओके, आराम से खोल लिया। फिर अंदर भी कुछ काम है, ये भी खोल लेता है। ओके, ये इसको जो है ना आप लोग पानी से भी मार सकते हैं, प्रेशर से, लेकिन अभी हमारे पास वो फैसिलिटीज़ वक्त नहीं है और ना उसका ज़रूरत है। वो हम डेली करता रहता है ऐसे 2 महीने बाद 3 महीने बाद, तो अभी इसका ज़रूरत नहीं है। ये क्लीन है, बस सिर्फ जस्ट थोड़ा पानी आ रहा था ह्यूमिडिटी की वजह से, वो चेक कर रहे थे क्या मसला हो सकता है। ओके, वजह क्या है। हमने कपड़ा गीला किया, देखो ये बिल्कुल इजी काम है, लेकिन जिधर इजी काम है उधर जिधर मतलब आप लोग नॉर्मल काम करता रहता है। जो बिल्डिंग एरिया में है, जिधर वो कॉम्प्लेक्स एरिया में, उधर अपना फैसिलिटीज़ होता है कस्टमर। ये तो अभी मैं कैम में काम कर रहा हूँ, इस वजह से जो मतलब जो मसला है वही करने का है। अभी मतलब काम लंबा करने के लिए ज़रूरत नहीं होता है हमारे पास, और इसका पेक्स टाइम होता है सर्विस का। ओके, तो इस वजह से अभी देखो इसमें अभी भी थोड़ा सा प्रॉब्लम ही दिखता है, कि हम चेक करते हैं, एक बार क्लीन करके लगाता है। ये ब्लोर वगैरह गीला कपड़ा मारने का है, फिर दूसरा बार ड्राई कपड़ा मारने का है, तो जो निशान वगैरह था पूरा मिट गया। ओके, अभी कस्टमर जो है ना वो खुश रहेगा। अभी हमने फिल्टर लगा दिया, अभी दूसरा फिल्टर भी हम चढ़ाएगा, वही सेम जगह से निकाला था उसी जगह में वापस लगाने का। ओके, इसमें इतना कुछ भी नहीं है, और ऊपर से हम एक बार फिर गीला कपड़ा मारेगा। ओके, ओके, और ऊपर भी एक बार फिर गीला कपड़ा मारेगा तो ये हो गया। ओके, मैंने पूरा क्लीन कर दिया पूरा। ओके, अभी मैं दोबारा इसको पेट कर रहा हूँ। ओके, इसे लगा के थोड़ा लेवल पे रख के, इसका जो डायरेक्शन है बस लग गया। ओके, अभी इसको मैं एक बार चालू करके देखिएगा जिसमें क्या मसला है क्या मसला नहीं, फिर आप लोग साथ शेयर करेगा। ओके, तो अभी जैसा मान करता है वे डिस्प्ले। ओके, अभी इसका लाइट ऑफ है, अभी इसका लाइट ऑन कर, देखो रिमोट से लाइट ऑफ कर सकता है। देखो इसमें रिमोट से अभी आप मोड चेंज कर सकता है, लेकिन अभी मोड हम इसलिए चेंज नहीं करता है कि बाद में मुश्किल होगा। ओके, इसे तो हम कम कर सकता है, ज़्यादा कर सकता है। ओके, इसे पैन ऑन कर सकता है, इसे टर्बो पैन ऑन करता है। रिमोट के बारे में सबको मालूम होगा। ओके, रिमोट को लॉक भी कर सकते हैं, अगर किसी को लॉक करना सीखना है तो फिर मेरे को बता दें, मैं आपको लॉक करके सिखाएगा कि रिमोट को कैसे लॉक कर सकते हैं। क्योंकि बच्चे जो है ना रिमोट को कभी कभी ख़राब करता है, दूसरे रिमोट पे लगाता है, तो वो फिर अच्छा नहीं चलता है।
अभी ये चालू है। ओके, अभी हम इसको स्विंग पे लगाएगा तो ये स्विंग करेगा तो ये बराबर चलेगा, स्विंग नहीं करेगा तो फिर ये बराबर मालूम नहीं होगा। लाजिम एसी जो है ना वो स्विंग करना चाहिए, स्विंग करेगा तो पूरा रूम में हवा है वो जाएगा। एक ही जगह में खड़ा रहेगा तो फिर ये फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि एक साइड में गर्मी होगा, दूसरी साइड में कूलिंग होगा, तो टेम्परेचर जो है मॉइस्चर ज़्यादा बनेगा। ओके भैया, ये देखो 32 22 पे 23 पे रखा हुआ है और ये ग्री कंपनी का है और 1.5 टन का है, 1.5 टन का है। तो ये बहुत अच्छा काम करता है, अच्छा कंपनी है। लेकिन बस कभी कभी मसला आता है इसमें मेंटेनेंस करने के लिए, तो इसमें ज़्यादा कोई बड़ा इशू नहीं आता है। अभी हम जो पानी आता है, पानी के लिए हमें क्या करना पड़ता है, ये जो डोर है इसका कवर ओपन करते हैं दोबारा और चेक करता है। अगर कोयल में इधर आइस आ गया तो फिर इसमें गैस कमती है, अगर आइस नहीं आया तो फिर इसमें ह्यूमिडिटी आता है। तो अभी इस वक्त कुछ भी नहीं है, लेकिन हम चेक करके आप लोगों को लास्ट में बताएगा। ओके, तो देखते रहे वीडियो से क्या मसला है, तो अभी आप लोग की नॉलेज में इजाफा होगा इंशाल्लाह। प्लेट एसी है, उसका ड्रेन कैसे चेक करने का मेरे पास इजी तरीका ये है कि मैं पानी डालता हूँ, जैसे अभी इसमें पानी डाला, अगर ब्लॉक है पानी इधर बाहर आएगा, ओके बाहर दिखेगा। अगर ब्लॉक नहीं है तो ये पानी इधर नहीं आएगा, पानी डायरेक्ट ड्रेन में जाएगा। कुछ लोग बोलते हैं आपका हमारा जो एसी है उसका ड्रेन ब्लॉक है इसलिए पानी बाहर आ रहा है। ओके देखो अभी मैं बाहर गिरा दिख रहे बाहर, अभी मैं बाहर जाएगा आपको दिखाएगा कि ड्रेन में पानी आया कि नहीं आया। ओके देखो अभी ये जो है बहुत हाई प्रेशर में है, ये मिनिमम 60 में होना चाहिए। अभी रूम बहुत गर्म है, इस वजह से प्रेशर बहुत ज़्यादा है, हाई प्रेशर है। ओके तो अभी हम गेज लगाए चेक करने के लिए चेक कैसे चलता है। ओके तो इसमें इतना गैप है कंटेनर के बीच में, तो इस वजह से हमेशा 20 सेंटी 15 सेंटी दूर लगाने का है दीवार से या कंटेनर से। देखो इधर ड्रेन में पानी गिर रहा है। ओके इतना पानी गिर गया अंदर से, इतना पानी गिरता रहता है ड्रेन में। अगर ऐसा पानी नहीं गिरता है तो समझो ड्रेन ब्लॉक है। अभी प्रेशर वही हाई प्रेशर है, लेकिन अभी इसको हम छेड़ नहीं सकता है, क्योंकि छेड़ेगा तो फिर इधर आइस आएगा देखो, तो इस वजह से हम इसको निकालेगा। ओके निकल गया। अभी हम इसको गैस के साथ वापस लगाएगा। ओके इसको हम टाइट करेगा। देखो पानी डायरेक्ट गिर रहा है, अगर ये नहीं गिरता तो समझो इसमें कुछ मसला है। अभी बस ये कन्फर्म हो गया, अभी हम इसको बंद कर रहे हैं। ओके गाइस, थैंक यू। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, आगे दोस्तों से शेयर करो। बस ये हमारा डेली वीडियोज़ आएगा आप लोग के पास, आप लोग देख सकते हैं और इसे काम सीख सकता है। ओके तो खुदा हाफिज़ दोस्तों। ऑलमोस्ट कंप्लीट हो गया, हमने बहुत इंतज़ार किया, वेट किया, कोई मसला नहीं है। ओके थोड़ा सा ह्यूमिडिटी का मसला था वो हमने हल कर दिया, तो अभी इंशाल्लाह पानी नहीं आएगा। सही है, तो ये इसका एसी का यही मसला था और कोई मसला नहीं था इस एरिया में लीकेज का। जैसे ये डार्ट दिख रहा है, ऐसे बहुत डार्ट दिखता था, अभी वो नहीं आएगा। ओके तो जब इसमें हॉट एयर जो है ना, कभी डोर ओपन हो कभी विंडो ओपन हो, तो इसमें वो इधर से पानी का बूंदे जो है ना वो गिरेगा इधर, क्यों वो ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाता है अंदर, तो इस वजह से। अब ये कंप्लीट है अभी, तो अभी हम इधर से जा रहे हैं एसी बंद करने के लिए। तो अब पहले गेज निकालेगा, उसके बाद ऐसे स्विच ऑफ करेगा, तो अभी हम जाएगा उधर से गेज देखेगा। ओके तो देखते रहे।